देवाधिदेव भगवान शंकर का स्मरण होते ही एक वाक्य स्मरण में जुड़ जाता है, सत्यम शिवम सुंदरम। अर्थात जहां सत्य है वहीं शिव हैं, और जहां शिव हैं वहीं सौंदर्य भी है। सौंदर्य की चर्चा आते ही अनायास ही स्मरण में आता है हिमाचल प्रदेश यानी देवभूमि। हिमाचल प्रदेश अपनी गरिमा, सुंदरता और पवित्रता के कारण देवनगरी के नाम से भी विख्यात है। हे भोले बाबा सबके संगी सर्व सहाई। फिर से हुआ सूरज का फेरा, आने लगा किरणों का डेरा। बोलो हे कैलाश के जोगी, कब हम पे तेरी कृपा होगी। जय शिव शंभो नमो नमः, जय शिव शंभो नमो नमः। तेरे मंदिर में भक्तों ने श्रद्धा की ये ज्योत जगाई। तुम्हें जगाने भोर की बेला नील गगन से चल के आई। आखिरकार वो घड़ी भी आती है जब भरमौरी कैलाश मणिमहेश के शिखर पर छाए बादल एकाएक छट जाते हैं, और फिर नजर आता है वो अनमोल और अनन्य नजारा, शानदार, गरिमामय, बेमिसाल, सुंदरतम और अलौकिक। यही है भरमौरी कैलाश मणिमहेश। इस परम पूज्य पर्वत शिखर के दर्शन होते ही वक्त जैसे ठहर जाता है। तीर्थ यात्रियों की सांसें मानो थम जाती हैं और आंखें एकटक उस स्वर्गिक पर्वत शिखर पर जम जाती हैं, जिसके दर्शनों का सौभाग्य भाग्यशालियों को ही प्राप्त होता है। कैलाश के दर्शन होते ही यात्री मानो साक्षात शिव के दर्शन कर लेते हैं। मणिमहेश के दर्शन करते ही तीर्थ यात्रियों की अभिलाषा पूरी हो जाती है। उनकी तीर्थ यात्रा सार्थक हो जाती है, अंतरात्मा की प्यास बुझ जाती है। शिव जी का आशीर्वाद मिलते ही भक्तजनों के समस्त कष्ट मिट जाते हैं। भोले बाबा अपने भक्तों की सभी पीड़ाएं हर लेते हैं। सदियों से चली आ रही अदृश्य व काल्पनिक मान्यताओं के आधार पर इस भरमौरी कैलाश श्री मणिमहेश तीर्थ के गुप्त रहस्य की वास्तविकता ये है कि साल में एक बार ठीक पूजा स्नान वाले दिन, यानी कि राधा अष्टमी के दिन, गगनचुंबी चोटी के कुछ नीचे बाईं तरफ प्राकृतिक रूप शिवलिंग नुमा चोटी खंड कटाव के ठीक बीचों बीच सूर्य निकलता है। उसी समय वहां प्रत्यक्ष रूप से मणि आभा का दर्शन होता है। ऐसा लगता है जैसे शिवलिंग नुमा भाग के ऊपर सचमुच मणि रखी हो। इस सूर्य प्रदत्त मणि की प्रत्यक्ष आभा केवल कुछ ही पल के लिए होती है,
और मणि की आभा समाप्त होकर धूप की रोशनी में विलीन हो जाती है। अतः इस तीर्थ का वास्तविक तथा अत्यंत महत्वपूर्ण यही वो क्षण है जब श्री मणि महेश के वास्तविक रूप का प्रत्यक्ष दर्शन होता है। इसी आधार पर इस तीर्थ का नाम मणि महेश पड़ा है। मणि महेश झील पर प्रतिवर्ष श्री मणि महेश तीर्थ का पावन पवित्र स्नान का मेला जन्माष्टमी से लेकर 15वें दिन राधा अष्टमी तक लगता है, जिसमें देश के हर भाग से लाखों तीर्थ यात्री पवित्र स्नान कर कष्ट, रोग, पापों से मुक्त होकर मोक्ष की कामना करते हैं। यहां झील पर प्रतिवर्ष मुख्य पावन पवित्र स्नान का समय जन्माष्टमी से 15वें दिन राधा अष्टमी को होता है। माना जाता है कि जो भी इस दिन इस पवित्र झील में स्नान करेगा उसे सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिलेगी। न जाने कितनी ही सदियों से मणि महेश की इस पावन भूमि में तीर्थ यात्रियों का आवागमन जारी है और न मालूम कब से भक्त लोग अपनी अगाध श्रद्धा और विश्वास लेकर इस पवित्र झील में स्नान करके अपना लोक परलोक, पाप, शोक, संताप और पीड़ा से मुक्ति पाते आ रहे हैं। श्री मणि महेश के दरबार से प्रत्येक तीर्थ यात्री कुछ न कुछ लेकर ही जाता है। इसीलिए शिव भक्त यही प्रार्थना करते हैं कि उन्हें इस पावन भूमि मणि महेश की तीर्थ यात्रा का सुअवसर बार बार मिलता रहे। इसी मनोकामना के साथ शिव भक्त शिव गुणगान करते हुए अपने अपने घरों को लौट जाते हैं। दुनिया है शंकर की माया, कली धूप है कली छाया। दुनिया है शंकर की माया, कली धूप है कली छाया। इसलिए डरता है प्राणी, शिव तेरा आधार है। ये सकल संसार मेरे भोले का परिवार है। इसलिए डरता है प्राणी, शिव तेरा आधार है। ये सकल संसार मेरे भोले का परिवार है। दुनिया है शंकर की माया, कली धूप है कली छाया। दुनिया है शंकर की माया, कली धूप है कली छाया।
पञ्चसायकं नमन्दिलिम्बनायकं सुधामयूखलेखया विराजमानशेखरं महाकपालितं पदे शिरोजटारम् करालभालवट्टिका दगज्ज्वलद्धरञ्जयाहुलीकृत प्रचण्ड पञ्चसायके हराहरेन्द्रनन्दिनी कुचाग्रचित्रपत्रकार कल्पनैकशिल्पिनी त्रिलोचने रतिर्मम नवीनमेघमण्डली निरुद्धदुर्धरस्फुरद्भूनिशीतिनी समप्रबन्धबद्धकन्दर निलिम्बनर्झरेधरस्तनोतु कृत्तिबन्धुर कलानिधानबन्धुर श्रियं जगद्दुर प्रपञ्चकारिमप्रभावलं विकण्टकन्दली रुचिप्रबद्धकन्दरं मरच्चिदं पुरच्चिदं पवच्चिदं मखच्चिदं गजच्चिदान्धकच्चिदं तमन्तकच्चिदं भजे अखर्व सर्वमङ्गला कलाप्रदम्बमञ्जरी रसप्रवादमाधुरी विजृम्भणा मधुव्रतं मरान्तकं पुरान्तकं भवान्तकं मखान्तकं गजान्तकान्तकान्तकं तमन्तकान्तकं भजे प्रदङ्गतुङ्गमङ्गल परिक्रम प्रवर्तित प्रचण्डताण्डव त्रिशक्तिचक्रसंस्थयोर्भुजङ्गमौक्तिचक्रजोगरिष्ठरत्नलोष्टयोः सुवृत्तिपक्षपक्षयोः नारविन्दचक्षुषो प्रजामहि महेन्द्रयो नमः प्रवृत्तिकर्कटा सदा शिवं भजाम्यहम् सदा शिरः